तो दोस्तों आप लोग थंबनेल देखकर समझ गए होंगे, मैं आया हूँ अपनी बुआ जी के यहाँ पे और मेरे साथ में आया है पापा, भाई और भी ताऊ भी हैं और भी काफ़ी सारे लोग हैं। तो हम अपनी बुआ जी को देखने के लिए आए थे। यहाँ पे मुरादाबाद है वो अपने बेटे के पास में, तो हम लोग वहाँ पे आए हैं और ये गांव से यहाँ आ गई थी। तो हॉस्पिटल से सीधा यहाँ ले आए थे, तो देखते ही रोने लगी थी बहुत ज़्यादा। तो उसके बाद में पापा ने, ताऊ ने उनको समझाया था, बोले ऐसा कुछ नहीं है, ठीक हो जाओगी बहुत जल्दी। तो दोस्तों आप सबकी मतलब दुआ से और सपोर्ट से आप लोगों ने बहुत ज़्यादा दुआ की थी। मैंने एक पोस्ट डाली थी बुआ जी की। तो दोस्तों आवाज़ तो वापस आ गई है, बस हाथ पैर, एक हाथ और एक पैर काम नहीं कर रहा अभी अच्छे तरीके से। तो आप लोग और ज़्यादा दुआ करना, जल्दी ठीक हो जाएं, ठीक है। हेलो गाइस, तो बुआ के पास आया मैं। देखो बुआ हमारी ठीक हो गई है, अब बैठी है जी। सब लोग पूछे हैं यूट्यूब पे बुआ ठीक है क्या। मैंने कह दी सबसे, रो मती तुम, बिल्कुल मत रोइए, सही हो जाओगी बिल्कुल। मैंने भाई ने फोटो डाला, बहुत लोगों ने, सबने दुआ करी, सबने दुआ करें, जितने लोग देख रहे हैं सब फोटो दुआ करें। थोड़ा मन कर रहा हो देखने को, जो आरसा तो भाई वीडियो में बंद कर रहा हूँ गाइस, रोने लगी हैं बुआ जी हैं। गाइस हम लोग जा रहे हैं अब, है ना, क्योंकि रास्ते में कार वार खड़ी है, वो जगह नहीं है निकलने के लिए, इस वजह से। जी नमस्ते, सही चलिए हैं दोबारा सही हो तुम। आप सब लोग पूछ रहे थे ना दिखाना एक बार, तो मैं फाइनली आ भी गया हूँ और बोलने का एक वीडियो और है वो भी शेयर करूँगा। अब बुलवा तो अमंदर भी आए और माई और छोटे भाई नानी बखेरा भाई हैं? नानी आई। नानी आई। कौन सी नानी? खेड़ा वाली। अच्छा। और गंभीर मामा क्या, तो कौन कौन आओ? मामा हैं? मोटा। अच्छा गंभीर मामा आओ ना। आए तुम देख के भी गए। और वो रेखा आई ना? कौन? रेखा आई। और कौन आओ? मोनुआ है? आए मोनू, वीडियो बनाई भी है मोनू ने। अच्छा और फिर मोर कौन? प्रमोद आओ। अच्छा गंभीर आए। अच्छा ताऊ है बड़े ताऊ। मैं आएंगे, आप दोबारा कराएंगे, हम दोबारा आएंगे, रो मती। ठीक है गाइस, चलते हैं अब, हम बहुत ज़्यादा रोने लगे हैं बुआ जी। बाय बाय सब।